हेलो फ्रेंड्स, ये सर अभी हमारे पास में आए हुए हैं। इनको नेक पेन की प्रॉब्लम थी और अभी हम मैनेजमेंट कर रहे थे इनका। हमने कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट 2 दिन किया है और बाकी बेसिक मैनेजमेंट किया है। आप अपनी प्रॉब्लम बताइए, क्या प्रॉब्लम हो गई थी आपको, कैसे है अभी? गर्दन में पीछे दर्द था, इधर दर्द था, बीच में दर्द था। 5-6 दिन के अंदर पूरा दर्द चला गया है। बहुत आराम हो गया, बहुत ज़्यादा आराम। अच्छा, आज हम एक कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे इनका। बीच में हमने कोई मेडिसिन भी दी आपको, कोई पेन किलर वगैरह दिया? विदाउट पेन किलर और विदाउट मेडिसिन हमने काम किया। कैसा फील कर रहे हैं, पहले से ठीक है? बहुत अच्छा। अच्छा ठीक है, अभी हम कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे, उसके बाद में सर का फीडबैक लेंगे। देखिए बस आराम से रहेंगे, थोड़ा इधर आ जाइए, बस रिलैक्स रिलैक्स रखेंगे, रिलैक्स, ढीला ढीला छोड़िए, ढीला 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 ढीला, बस रिलैक्स, ढीला छोड़िए, बस बैठिए। गर्दन वगैरह घुमा के देखिए, अभी ट्रीटमेंट किया है उसके बाद कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया भैया, ठीक लग रहा है जी। बिल्कुल बिल्कुल दर्द नहीं है। चलिए थैंक यू। आपकी एक परमिशन चाहिए, क्या वीडियो हम दूसरे पेशेंट को दिखा सकते हैं? बिल्कुल दिखा सकते हैं। ठीक, चलिए थैंक यू। जी जी।